Audio Jungle. नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। मैं हूं आपके साथ वर्षा कोहली। गाड़ी पार्क करने को लेकर दो पक्षों में घमासान हो गया, जिसके बाद एक युवक की 5 लोगों ने जमकर पिटाई कर दी। इस मारपीट में एक युवक घायल हो गया, जिसके बाद घायल युवक ने 112 नंबर पर कॉल करके कोतवाली पुलिस को इसकी जानकारी दी। आपको बता दें कि ये पूरा मामला कोतवाली थाना क्षेत्र के ब्राउनगंज का है, जहां गाड़ी खड़ी करने को लेकर दो पक्ष आपस में भिड़ गए, जिसमें एक युवक की 5 लोगों ने जमकर पिटाई कर दी, जिसके बाद वो युवक घायल हो गया। घायल युवक ने 112 पर कॉल करके कोतवाली पुलिस को घटना की जानकारी दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने घटनाक्रम की जांच करते हुए जिला अस्पताल में युवक का मेडिकल परीक्षण करवाया, तो वहीं इस विवाद की कुछ शुरुआती तस्वीरें सीसीटीवी कैमरा में कैद हो गई। इटावा से संवाददाता अरविंद की रिपोर्ट। हमारी छोटा हाथी लोडिंग के लिए लग रहा था हमारी दुकान पे, और हमारे बगल में रमाकांत दुबे और मनोज दुबे और उनके भाई नीरज दुबे, ये तीनों ने आके हमारी दुकान पे मारपीट करना शुरू कर दी और बुरी तरह हमें मारा है। आप यहाँ हॉस्पिटल में आए हैं, कौन लेके आया आपको? हमारा पुलिस लेके आई है मैं हॉस्पिटल में, हमारा छोटा भाई है। Audio Jungle.